ब्राज़ील के सबसे ख़तरनाक सिटी में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। अब ये शहर कितना महफूज और कितना ख़तरनाक है वो तो मैं आपको वीडियो के एंड में बता सकता हूँ। अस्सलामुअलैकुम जी, मेरा नाम यहिया खान है। बराबर गर्दों की दुनिया में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। 3 फरवरी स्टोरी नंबर 164 और ब्राज़ील के ऊपर ये मेरे छठी वीडियो है। इस वक्त मैं ब्राज़ील के एक मशहूर कारोबारी शहर साओ पालो में मौजूद हूँ और इस शहर को एक्सप्लोर करने से पहले मैं आपको इस शहर का थोड़ा सा पस मंज़र, थोड़ा सा तारीख़ बताना चाहता हूँ। इस शहर की तारीख समझने के लिए हमें तकरीबन 500 साल पीछे जाना होगा और 500 साल पहले इस दुनिया को तकरीबन 3 हिस्सों में तकसीम करना होगा। पहला हिस्सा है अमेरिका, दूसरा है यूरोप और तीसरा है एशिया। और अमेरिका से मेरा मुराद सिर्फ चाचा ट्रम्प की कॉलोनी नहीं है बल्कि पूरी अमेरिका की मैं बात कर रहा हूँ। अर्जेंटीना, ब्राज़ील, यूरुग्वे, पैराग्वे, मैक्सिको, कनाडा, अमेरिका, ये सारा का सारा एक ही अमेरिका है। ये जो ब्राज़ील वाला हिस्सा है इसको साउथ अमेरिका कहा जाता है। वो जो चाचा ट्रम्प की कॉलोनी है उसको नॉर्थ अमेरिका कहा जाता है। अब मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ कि उस टाइम मतलब 500 साल पहले ये अमेरिका, पूरा अमेरिका, ब्राज़ील से लेकर वाशिंगटन तक सारा का सारा अमेरिका कैसे दिखता था। तो जाने मन उस टाइम ये सारा का सारा अमेरिका बहन भाइयों की तरह रहता था। मिल्कियत का कोई तस्वर नहीं था, ये तेरा है ये मेरा है, ऐसा कुछ भी नहीं था। कोई लड़ाई नहीं थी, मिल्कियत का तस्वर नहीं था तो लड़ाई कहाँ से पैदा हो गई। पूरी अमेरिका में पानी की कोई कमी नहीं थी, पूरी अमेरिका में गोश्त की कोई कमी नहीं थी, पूरी अमेरिका में सब्जी की कोई कमी नहीं थी। ये खित्ता हर तरह की नेमतों से एकदम माला माल था और यहाँ के लोग बहुत ही खुशहाल थे, सब के सब अमीर थे। दूसरी तरफ एशिया था। 500 साल पहले, 500 साल क्या मैं कहता हूँ 5000 साल पहले एक तरक्की याफ्ता बर आज़म था। मोहनजोदाड़ो की वीडियो तो आपने मेरी देखी है ना, एहराम में सिर तो आपने देखा होगा कि मतलब उन लोगों ने उस टाइम क्या क्या बनाया था। कुल मिलाकर बात यह है कि वो सारा इलाका एशिया का जितना भी था, चाइना, पाकिस्तान, इंडिया, ये सारा जितना भी इलाका था ये सब के सब एक तरक्की याफ्ता इलाका था। क्यों? क्योंकि 4 मौसम थे और ट्रेड होता था आपस में, मतलब किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। तो मतलब उस टाइम अमेरिका के पास भी 4 मौसम थे, खुशहाली थी, सब्ज़ा था, गोश्त की किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। एशिया में भी 4 मौसम है, वहाँ पर भी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। दरमियान में यूरोप था। यूरोप में आपको पता है हमेशा सर्दी होती है, बर्फबारी होती है, तो वहाँ पर हर चीज़ की कमी होती है और मतलब ये दरमियान में एक भूखा नंगा था। और उस टाइम यूरोप और एशिया के दरमियान एक सड़क था, उस सड़क का नाम है सिल्क रूट। सिल्क रूट चाइना से शुरू होता है और फिर जो है ना पूरी एशिया को कनेक्ट करते हुए यूरोप पर ख़त्म होता था। तो उस टाइम एशिया के जो बड़े बड़े ताजिर थे वो यूरोप आते थे, कपड़ा, सोना, चांदी, मसाला वगैरह वगैरह बहुत कुछ जो है यूरोप में बेचता था। तो उस टाइम यूरोप भूखा नंगा था, एशिया भी खुशहाल था और अमेरिका भी खुशहाल था। उस टाइम एशिया का जो ताजिर होता था, मसाला जात के, स्पाइसेस का जो बड़े बड़े ताजिर हुआ करते थे, उसकी टाट बाट यूरोप के बादशाह से ज़्यादा थी। तो स्पेन का जो बादशाह था उसने अपने मुशीरों से कहा कि यार ये मसाला जात आते कहाँ से है, ये लोग इतनी अमीर है, ये किस इलाके से आते हैं। तो उनके मुशीरों ने उनको बताया कि सरकार ये इंडिया से आती है, इंडिया एक इलाका है, ये वहाँ से आता है। उसने अपने मुशीरों को बताया कि क्यों ना हम ऐसा करें कि इंडिया के ऊपर हमला करें और इंडिया को अपने कब्जे में ले लें, फिर इंडिया भी हमारा, वहाँ के ताजर भी हमारे, वहाँ का मसाला जात सब कुछ हमारा। तो उनके मुशीरों ने उनको बताया कि सरकार इंडिया तक पहुँचना इतना आसान नहीं है, बहुत बड़ा फासला है।
सबसे पहली बात तो यह है कि आप इंडिया पहुंच नहीं सकते। अगर आप पहुंच भी गए तो फिर लूटोगे कैसे? अगर आप पहुंच भी गए, अगर आपने लूट भी लिया तो फिर यहाँ तक कैसे ले आओगे? तो बादशाह सोचने लगा कि हाँ, बात तो लॉजिकल है। तो बादशाह ने सोचा क्यों ना हम जो है ना इसके लिए एक समंदरी रास्ता ढूंढ ले, किसी बंदे को हायर करे और वो जो है रास्ता दरियाफ्त करे जो यूरोप और एशिया को आपस में कनेक्ट करे। तो उसकी वजीर ने जवाब दिया कि बादशाह सलामत, पहली बार आपने अकल वाली बात की है, मैं अभी के अभी कोई बंदा ढूंढता हूँ। वजीर ने पूरी यूरोप में ऐलान किया कि मुझे एक ऐसा बंदा चाहिए जो कश्ती चला सके, कश्ती चलाने में माहिर हो, जो नक्शे को समझता हो, जो हमारे लिए नया रास्ता दरियाफ्त करे। हम उसके लिए कश्ती भी दे सकते हैं, वसाइल भी दे सकते हैं, माहिरीन भी दे सकते हैं, सब कुछ जो कुछ उसको चाहिए हम दे सकते हैं, लेकिन हमें एक ऐसा बंदा चाहिए जो हमारे लिए नया रास्ता दरियाफ्त करे। लेकिन उस टाइम यूरोप से इंडिया तक सफ़र करना, वो भी समंदर में, वो भी छोटी सी कश्ती में, ये सरासर खुदकुशी थी और कोई भी बंदा तैयार नहीं था। लेकिन फिर बादशाह सलामत को इटली से एक बंदा मिल गया, उसका नाम था कोलंबस। कोलंबस कह रहा था कि भाई साहब मुझे समंदर से इश्क है, समंदर मुझे कुछ नहीं कह सकता, बादशाह सलामत आप मुझे कुछ पैसे दे दो, एक अच्छी सी किश्ती दे दो और थोड़ा नक्शा वगैरह जो भी आपके पास वसाइल है ये मुझे दे दो, रास्ता दरियाफ्त करना मेरा काम है। बादशाह सलामत खुश हुआ, उसने कोलंबस को कहा कि कोलंबस भाई साहब ये ले लो कश्ती, ये ले लो नक्शा और निकल जाओ, मेरे लिए नया रास्ता दरियाफ्त करो। अगर आपने ये नया रास्ता दरियाफ्त किया तो आपको एक बहुत बड़ा इनाम देने वाला हूँ। और इसी तरह कोलंबस ने अपना सफ़र समंदर के अंदर शुरू किया और वो चलता रहा हत्ता कि वो डायरेक्शन भूल गया। वो जो है मशरिक़ के बजाय मगरिब की तरफ निकल गया। वो जाना चाहता था इंडिया और पहुँच गया ब्राज़ील, पहुंच गया अमेरिका। कोलंबस जब इस इलाके में पहुंचा तो इसके मुंह से निकला रेड इंडियंस। ये लफ्ज़ यूज़ ना कीजिए, यहाँ पर लोग बुरा मानते हैं। असल नाम है नेटिव अमेरिकन, मतलब असल अमेरिकन। तो इसके मुंह से निकला कि भाई साहब मैं तो इंडिया पहुंच गया हूँ। बाद में लोगों ने उसको बताया कि भाई साहब ये इंडिया नहीं है, ये अमेरिका है, ये एक नया इलाका है। कोलंबस मज़ीद हैरान हुआ कि भाई साहब हम तो इंडिया के पीछे थे, वहाँ के वसाइल के पीछे थे, अभी ये जो इलाका है ये तो इंडिया से भी अच्छा है, इलाका भी बहुत बड़ा है, पानी की भी कमी नहीं है और 4 मौसम भी है और सब्ज़ा भी है और गोश्त की भी कोई कमी नहीं है, फलों की भी कोई कमी नहीं है। तो कोलंबस बहुत खुश हुआ, वापस चला गया यूरोप और उसने बादशाह सलामत को बताया कि बादशाह सलामत मैंने एक इलाका गलती से दरियाफ्त किया है, लेकिन वो जो है इंडिया से भी बेहतर है। और फिर भाई साहब वही हुआ जो ये लोग आज तक करते आए हैं। स्पेन ने यहाँ पर हमला किया और वेनेजुएला, मेक्सिको, क्यूबा जो आजकल के इलाके हैं, उस टाइम तो सारा का सारा एक ही अमेरिका था। स्पेन ने इसके ऊपर कब्ज़ा किया। आज भी इन कंट्रीज़ में स्पेनिश बोली जाती है। तो 1492 में स्पेन ने हमला किया सबसे पहला। उसके बाद पुर्तगाल ने कहा कि भाई साहब स्पेन तो हमसे आगे निकल गया और उसने बहुत सारे इलाक़ों पर कब्ज़ा किया। तो फिर जो है पुर्तगाल ने जो है ना यहाँ पर हमला किया, वो ब्राज़ील पहुँच गया। आजकल आप देख सकते हैं ब्राज़ील में सारे के सारे पुर्तगीज़ बोली जाती है क्योंकि पुर्तगाल का कॉलोनी बना। उसके बाद 1620 में, मेरा ख्याल है कंफर्म नहीं हो, लेकिन 1620 में फिर बरतानिया को पता चला कि भाई साहब पुर्तगाल भी हमसे आगे निकल गया और स्पेन भी आगे निकल गया। तो फिर जो है ना ब्रिटिश एम्पायर वो 1620 में पहुंचा, उसने वर्जीनिया पर कब्ज़ा किया जो आजकल अमेरिका का एक रियासत है। तो इसी तरह पूरा अमेरिका यूरोप के कब्ज़े में चला गया और यही वजह है कि पूरी अमेरिका में यूरोप की ज़ुबान बोली जाती है। ब्राज़ील में पुर्तगीज़ बोली जाती है जो कि पुर्तगाल की ज़ुबान है। बाकी कंट्रीज़ में जो है ना स्पेनिश बोली जाती है जो कि स्पेन की ज़ुबान है। और पूरी अमेरिका में इंग्लिश बोली जाती है क्योंकि ये ब्रिटिश का ज़ुबान है। ये थी कहानी यूरोप की और अमेरिका की। और ये जो कहानी मैंने आपको सुनाई है बहुत मुख्तसर है, इसमें बहुत सारी डिटेल नहीं है क्योंकि फिर वीडियो काफ़ी लंबी होने वाली है। आप मेरा यकीन कीजिए, यूरोपियन एम्पायर ने इंसानियत के ख़िलाफ़ ऐसे ऐसे जराइम किए हैं, अगर मैं आपको वो बताना शुरू करूँ तो आपका इंसानियत से एकदम भरोसा उठ जाएगा। यूरोपियन एम्पायर ने 20 लाख से ज़ायद ग़ुलामों को यहाँ पर लाया अफ्रीका से और उनके साथ ऐसे जुल्म किए हैं ना, इसके ऊपर बहुत सारी मूवीज़ बनी है यार। एक मूवी देखो, यकीन करे मैं क्या कहूँ, आजकल मैं कुछ देसी अंग्रेज़ों को देखता हूँ ना, वो कहते हैं ये लोग बड़े ईमानदार लोग हैं और ये है और वो है। मेरी तरफ से ऐसे लोगों को कान के नीचे एक लगा दीजिए जो ये बात करते हैं। ये जो चाचा ट्रंप है ना, जो आजकल कहता है मुहाजिरीन को निकालो, इमिग्रेंट्स को निकालो, ये करो वो करो, ये ख़ुद मुहाजिर है। इसका जो दादा है इसका ताल्लुक़ स्कॉटलैंड से था,
ये खुद मुहाजिर बैठा हुआ है अमेरिका में और लोगों को निकाल रहा है। बहरहाल मैं उस तरफ नहीं जाने वाला, इसके ऊपर बहुत सारी मूवीज़ बनी है, आप थोड़ा सा देख लीजिए, तारीख को पढ़ लीजिए, फिर आपको पता चलेगा कि ये लोग असल में है क्या। तो अब बात करते हैं इस शहर की। इस शहर का नाम अभी है sao Paulo और 500 साल पहले इस शहर का कोई नाम नहीं था। यहाँ पर एक जंगली कबीला रहता था और इस कबीले का नाम था तोपी। इस कबीले को जैसे कि आपको बता चुका हूँ कि ना यहाँ पर मज़हब था, ना यहाँ पर मिल्कियत का कोई तस्वर था, लोग अमन से रहते थे। और फिर जो है यूरोपियन अम्पायर आया, तो यूरोपियन के साथ साथ जो है ईसाई मिशनरी भी आ गई। ईसाई मिशनरी से मेरा मुराद वो लोग हैं जो ईसाइयत को फैलाते हैं। जिस तरह हमारे तबलीगी हज़रात है इस्लाम को फैलाते हैं, इसी तरह ईसाइयत में भी कुछ लोग हैं जो ईसाइयत को फैलाते हैं। तो यहाँ पर सन 1500 में एक पादरी आया और उसका नाम था नोविदी नोब्रिगा। वो भाई साहब आया यहाँ पर, उसने एक स्कूल खोला ईसाइयत का और लोगों को ईसाई बनाया। फिर बाद में जो है ना यूरोपियन ने बहुत सारे ग़ुलामों को यहाँ पर लाया, यहाँ पर कॉफ़ी की बहुत सारी प्लांटेशन की, वो काफ़ी बाद में एक्सपोर्ट होने लगी पूरी दुनिया में। और इसी तरह होते होते 500 सालों में ये शहर sao Paulo ब्राज़ील का सबसे बड़ा मतलब कारोबारी शहर बन गया। तो ये शहर sao Paulo पूरी ब्राज़ील में माशी हब के नाम से मशहूर है और साथ साथ लोग ये भी कहते हैं कि ये शहर पूरी ब्राज़ील में सबसे ख़तरनाक शहर है। तो आइए जनाब इस शहर को एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं ये शहर कितना ख़तरनाक है। वो तो एक्सप्लोर करने के बाद पता चलेगा। तो चलिए मेरे साथ। तो जनाबी वाला अभी मैं आपसे तकरीबन 3 दिन बाद मुखातिब हूँ, क्योंकि 3 दिन मुसलसल यहाँ पर बारिश होती रही और जो मेरा शेरदिल है वो यहाँ पर खड़ा था। आराम किया भाई साहब ने वो भी 3 दिन। और आज अल्लाह का शुक्र है यार, अल्लाह का शुक्र है कि आज बारिश रुक गई, मौसम साफ हुआ और अभी मैं भी निकल सकता हूँ और इस शहर को एक्सप्लोर कर सकता हूँ। ब्राज़ील का मौसम मतलब ऐसा है ना कि एक दिन बारिश होती है और एक दिन जो है ना सूरज चाचू निकल आता है। अभी आप देख सकते हैं धूप है हर तरफ, लेकिन वो आप देख सकते हैं काले बादल आ रहे हैं, वो देख रहे हैं आप। अल्लाह खैर करे कि आज दोबारा बारिश ना हो और मैं आराम के साथ सुकून के साथ इस शहर को एक्सप्लोर करूं। ब्राज़ीलियन बहुत हैप्पी पीपल है यार, हमेशा इनके मूड अच्छे होते हैं। इनके पास कुछ हो या ना हो, गरीब हो अमीर हो, रोज़गार हो या ना हो, लेकिन ये लोग खुश रहते हैं, अपने मौज में रहते हैं बस। 200 मीटर रास्ता, फिर आपने रुकना है इशारे पे, फिर 200 मीटर रास्ता, फिर आपने रुकना है इशारे पे। क्योंकि sao Paulo जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कारोबारी हब है, तो यहाँ पर रश भी बहुत ज़्यादा है। ब्राज़ील के बाकी शहरों में इतना रश नहीं होता। और ये जो शहर है sao Paulo, इसमें आपको ब्राज़ीलियन बहुत कम मिलेंगे, सारे के सारे आपको फॉरेनर मिलेंगे, बाहर से आए हुए लोग मिलेंगे, चाइनीज़ आपको मिलेंगे, जापानीज़ आपको मिलेंगे, अफ़गानिस्तान के लोग, पाकिस्तान के लोग, मतलब दुनिया के हर कंट्री से आपको यहाँ पर लोग मिल जाएंगे। अभी ये जो बाज़ार है ये कपड़े का बाज़ार है और यहाँ पर लोग कपड़ा बेचते हैं और यहाँ पर सारा का सारा जो कब्ज़ा है ना वो चाइनीज़ का है। चाइनीज़ आपको हर तरफ मिलेंगे, यहाँ पर स्कूटीज़ बेचते हैं, यहाँ पर गाड़ियाँ बेचते हैं, बड़े बड़े ट्रक्स, मतलब सारा कारोबार यहाँ पर चाइनीज़ के हाथ में है। यहाँ पर हो सकता है आपको चाइनीज़ ओके ये मेरा मोबाइल बाहर से नज़र आ रहा है, तो भाई साहब ने वार्निंग दिया। ओके जी शुक्रिया, थैंक यू। ये मोबाइल को मैं अंदर बैग में डालता हूँ। तो इशारा भी खुल गया, जल्दी करो।
तो अगर यहाँ पर आपको चाइनीज़ नज़र ना भी आए ना, तो चाइनीज़ ने अपने लोगों को यहाँ पर बिठाया हुआ है। कोई फॉरेनर एम्प्लॉय होगा बस अपने दुकान में बिठाए हैं, बाकी कारोबार सारा का सारा चाइनीज़ के हाथ में है यहाँ पर। ये आप देख सकते हैं कपड़े की दुकानें हैं, शूज़ वगैरह सब कुछ। अरे भाई साहब इशारा रेड है यार, कहाँ जा रहे हो? और यहाँ पर कपड़ा तो बहुत सारा बिकता है, लेकिन एक चीज़ मैं नोट कर रहा हूँ कि पाकिस्तानी ड्रेसेस भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा बिकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल ये सामने आप देख सकते हैं बहुत सारे ड्रेस जो है ना उसको पाकिस्तानी टच दिया गया है, और यहाँ के जो ब्राज़ीलियन हैं वो इसको बहुत पसंद करते हैं। रश बहुत ज़्यादा है इस शहर में, ख़ास तौर पर इस इलाके में रश बहुत ज़्यादा है और रोड भी छोटे हैं। जैसे ही आप शहर से थोड़ा सा बाहर निकलते हैं ना तो 12-12 लाइन के रोड होते हैं, और यहाँ पर लोग रास्ता भी देते हैं। अभी आप देख सकते हैं ये बाइक्स जो हैं अभी निकल जाएंगे सारे के सारे। मैं खुल के ड्राइव इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि मेरा बाइक जो है ना साइड पे क्रैश गार्ड वगैरह लगे हुए हैं। छोटा बाइक यहाँ से निकल सकता है, लेकिन मेरा थोड़ा सा मतलब बाइक बड़ा है। चलो जी चलो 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 चलो। हर तरफ ट्रैफिक जाम है यार यहाँ पर, और अभी ये सिर्फ इसी एरिया में है, ये 2-3 किलोमीटर में है। बाकी किसी भी जगह पर आपको ट्रैफिक जाम नहीं मिलेगा। बस हमें यही आता है। ओब्रिगाडो। होंडा होंडा। भाई साहब कह रहे हैं कि ये ऑटोमेटिक है या गियर वाला? भाई साहब कह रहे हैं कि मुझे ऑटोमेटिक गाड़ियाँ बहुत पसंद है, गियर वाले नहीं। यार इसको गियर लगाने में जो मज़ा है ना वो ऑटोमेटिक में नहीं है। ये है ब्राज़ील का जलवा। देखिए कितना रश है, लेकिन जो बाइक का लाइन है वो बिल्कुल क्लियर है, यहाँ पर कोई नहीं आ सकता। इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ यहिया खान बाइक चलाएगा बस। ये लाइन आपको ब्राज़ील के बहुत सारे रोड्स पर मिल जाएगा, लेकिन अगर लाइन ना भी हो, इस तरह की लकीर ना भी हो, फिर भी लोग बाइक के लिए रास्ता छोड़ देते हैं। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं गाड़ियाँ थोड़ी सी साइड पे खड़ी है और मैं इसके दरमियान में से गुजर सकता हूँ। यहाँ पर मुझे रास्ता इसलिए नहीं मिल रहा कि इस तरफ से भी गाड़ी बड़ी है और इस तरफ से भी बड़ी है, लेकिन देखो अभी ये रास्ता देगा मुझे। मतलब यहाँ पर ब्राज़ील में भी बाइकर को इंसान समझा जाता है, उसका हक जो है तस्लीम किया जाता है। मैंने आपसे कहा था ना कि ये रश सिर्फ और सिर्फ ये 2-3 किलोमीटर में है, बाकी ब्राज़ील के रोड बहुत खुले हैं। और इस लाइन के अंदर जब मैं चलता हूँ ना मज़ा आता है बस, क्योंकि मुझे पता है कि ना कोई गाड़ी इस तरफ से मुझे टच कर सकता है ना इस तरफ से। तो जनाबी वाला, जिस कम्युनिटी को मैं तलाश कर रहा था फाइनली वो मुझे मिल गई। और ये जो लाइट वगैरह है इससे आप इस कम्युनिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस कम्युनिटी का नाम क्या है। मैं आपको बताता हूँ यार, एक बार मैं ये बाइक को किसी अच्छी और मतलब किसी सही जगह पे खड़ा करूँ फिर मैं आपको बताता हूँ। वैसे मैं इतना रश यहाँ पर एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, लेकिन यहाँ पर भी काफ़ी रश है यार। आपको अंदाज़ा हो गया कि नहीं ये कौन सी जगह है, मतलब ये कौन सी कम्युनिटी है? अब ये जो सब्ज़ लकीर आप देख रहे हैं ना, यहाँ से वहाँ तक ये पैदल लोगों के लिए है। गाड़ी आप देख सकते हैं बिल्कुल सब के सब राइट हैंड पर खड़ी है। और ये गाड़ी कौन सी है यार? BMW का लोगो पीछे लगा हुआ है, X4। अभी यहाँ पर
मुझे अपना बाइक कहीं पर पार्क करना चाहिए। वैसे बाहर यहाँ पर भी पार्क कर सकता हूँ, लेकिन फिर ज़हनी सुकून नहीं होगा यार। मैं अंदर यहाँ पर पेड पार्किंग है, इसके अंदर खड़ा करता हूँ ताकि कोई टेंशन ना रहे मुझे। पता नहीं चाचा क्या कर रहा है। पहले आपको एक नंबर दिया जाता है, फिर आपको रसीद दिया जाता है। यस, पहले तस्वीर लेते। ओके यार, ओके। यहाँ पर पार्किंग करना भी शनाख्ती कार्ड बनाने के मुतरादिफ है। ओके जी, शुक्रिया, थैंक यू। ओके, थैंक यू, obrigado। तो जनाबी वाला, अभी मैं जहाँ पर खड़ा हूँ इस मकाम का नाम है लाइबरदेदी। और लाइबरदेदी पुर्तगाली ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसका आसान तर्जुमा अगर मैं करूँ अपनी ज़ुबान में तो इसका मकाम का नाम है चौक आज़ादी। अब इस मकाम को चौक आज़ादी क्यों कहा जाता है, इसके लिए हमें तारीख़ में थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। ज़्यादा बोर नहीं करूँगा, मैं थोड़ा सा तारीख़ और साइकोलॉजी को मिक्स करके ये जगह आपको समझाना चाहता हूँ, एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। और अगर आपको ये तारीख़ पसंद आ रही है मेरे वीडियो में तो मुझे कमेंट कीजिए, मुझे बताइए ताकि मैं इसको मजीद ऐड करूं। और अगर आपको पसंद नहीं आ रहा तो मुझे बताइए, इसको मैं कट कर दूंगा, कम कर दूंगा, कोई मसला नहीं है। बैक टू द टॉपिक। तो इस मुकाम को लाइबरदेदी या चौक आज़ादी इसलिए कहा जाता है, जैसे कि मैं आपको वीडियो के स्टार्ट में बता चुका हूं कि यूरोपियन लाखों लोगों को यहाँ पर लाया था, अफ्रीका से गुलाम बनाया था, उनसे ज़बरदस्ती काम लिया जाता था। फिर 1888 में ब्राज़ील में गुलामी का जो सिस्टम है वो ख़त्म हुआ, तो यहाँ के मकामी जो गुलाम थे उन्होंने इस चौक के ऊपर सेलिब्रेट किया था। तो फिर इस मकाम का नाम बन गया लाइबरदेदी, मतलब चौकी आज़ादी। 1888 में ब्राज़ील में ग़ुलामी सिस्टम ख़त्म होने के बाद यहाँ पर एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ, वो है सस्ती लेबर। सस्ती लेबर नहीं मिल रही थी क्योंकि ग़ुलाम सिस्टम ख़त्म हो गया, हर कोई आज़ाद था, हर कोई ज़्यादा पैसों का डिमांड कर रहा था। और ये जो जगह है, जैसे कि मैं आपको वीडियो के स्टार्ट में बता चुका हूँ कि एक माशी हब था ब्राज़ील का, बहुत कारोबार होता था, लाखों रुपए का कारोबार होता था, वो भी रोज़ाना के हिसाब से। तो ये खबर किसी न किसी तरह जापान पहुँच गई और जापानीज़ को पता चला कि भाई साहब यहाँ पर अभी मज़दूरों की बहुत बड़ी डिमांड है और जापान में वहाँ के लोगों का हालत बहुत ख़राब था, टैक्स ज़्यादा था। तो वहाँ के लोगों ने सोचा कि क्यों ना हम ब्राज़ील चले जाए और वहाँ पर मतलब मज़दूरी करें। फिर 1908 में जापान से एक जहाज़ निकला, उस जहाज़ का नाम था कासातो मारो और इसमें 781 जापानीज़ बैठ गए और वो सीधा पहुँच गए ब्राज़ील। और ब्राज़ील में वो सीधा इस मकाम पर आए और जापानीज़ ने अपना कारोबार स्टार्ट किया। खैर अपना कारोबार स्टार्ट नहीं किया, पहले तो मतलब मजदूरी करते रहे। फिर जापानीज़ तो आपको पता है ना, बहुत मेहनती लोग हैं, तो जैसे जैसे इनको मौका मिला इन्होंने कारोबार किया। और अभी आप देख सकते हैं ये पूरा मोहल्ला, बल्कि ये पूरा इलाका जो है तकरीबन 10-15 किलोमीटर तक आसपास सारे इलाके पर कब्ज़ा इन लोगों का है।
और ऐसा नहीं है कि ये लोग यहाँ पर आ गए और बस गए, उनको कोई मसला नहीं था। भाई साहब, इन्होंने यहाँ पर बहुत सारी मुसीबतें झेली है। जैसे कि दूसरी जंग आज़ीम में जब जापान को शिकस्त हुआ तो जापानीज़ ज़ुबान के ऊपर पाबंदी लगी, उसके असरात यहाँ तक भी पहुँच गए हैं। इन लोगों ने बहुत मुश्किलात झेली है। मैं उस तक डिटेल में नहीं जाना चाहता, मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ बैकग्राउंड यहाँ का बताया कि ये लोग यहाँ पर कैसे पहुँचे। तो आइए जनाब, अभी इनके इलाके में थोड़ा सा घूमते हैं, इनके बाज़ारों में घूमते हैं और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इनका इलाका दिखता कैसा है और यहाँ पर ये लोग कैसे रहते हैं और क्या कारोबार करते हैं स्पेशली। तो चलिए मेरे साथ। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं इस इलाके में नोट कर रहा हूँ वो है सफाई। जैसे कि आप देख सकते हैं जापान के लोग जो है ना सफाई में मतलब नंबर 1 है। तो यहाँ पर मैं काफ़ी साफ़ सुथरा माहौल देख रहा हूँ। दूसरा, जापानीज़ का जो माहौल है ना वो रंगीन होता है। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे रंग नज़र आ जाएंगे। स्पेशली अगर आप यहाँ पर रात के वक्त आते हैं ना तो फिर ये जगह, ये मोहल्ला काफ़ी रंगीन होता है। स्पेशली ये जो लाइट्स आप देख रहे हैं ऊपर, ये जापान में बहुत ज़्यादा है और ये यहाँ का कल्चर है। ये समझ लीजिए कि ये लाइट जहाँ पर लगे होते हैं ना तो जापान के लोग वहाँ पर आपको मिलेंगे, बल्कि वो इलाका ही जापानीज़ का होगा। और अभी दोपहर का टाइम है, मैंने कुछ खाया नहीं है। अब पता नहीं है, अब ये जापानीज़ का एक रेस्टोरेंट है, आई डोंट नो कि मुझे कुछ मिलेगा भी या नहीं, और अगर मिलेगा तो मुझे पसंद भी आएगा कि नहीं। लेट्स सी, देखते हैं यार। बाहर कंट्रीज़ में सबसे बड़ा मसला मेरे लिए ये मेन्यू पढ़ना होता है। मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है ये मेन्यू पढ़ना। चलो जी, गूगल बाबा को काम पे लगाते हैं। मैंने सुना है कि जापानीज़ खाना बहुत मज़ेदार होता है। लेट्स सी, देखते हैं आज मुझे यहाँ पर क्या मिलता है। तो जनाबी वाला, आप देख सकते हैं ये मेन्यू है यहाँ का, और मेन्यू में यहाँ पर बहुत कुछ लिखा है और मैं हर चीज़ देख रहा हूँ गूगल ट्रांसलेटर के ज़रिए कि उसमें सूअर का गोश्त शामिल है। हाँ, ये चीज़ मुझे थोड़ी सी अच्छी लगी, इसको मैं खा सकता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं एल लिखा है अरोज़। अरोज़ पुर्तगाली ज़ुबान में चावल को कहते हैं। ये कार्ने है, कार्ने का मतलब है बैल का गोश्त। फ्रेंगो चिकन गोश्त, लेग्यूम्स लोबिया, और एरोस चावल, फ्रेंगो। बस ठीक है, ये चीज़ें मैं खा सकता हूँ। भाई साहब, पता नहीं वेटर साहब को मैंने क्या कहा था और क्या लाया है। मैंने उसको कहा था थोड़ा सा चावल चाहिए मुझे और उसके साथ थोड़ा सा चिकन चाहिए, लेकिन भाई साहब यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले आप तो यहाँ पर पीनट देख सकते हैं, कुछ पीनट्स है, और ये उबला हुआ चावल है, और उसके साथ मेरे ख्याल से ये मिर्ची है थोड़ी सी, और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा काजू पड़ा है और इसमें मिक्स सब्ज़ी है। तो देखते हैं इसका जायका, देखते हैं जायका कैसा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जनाबे वाला, खाना आ चुका है, काफ़ी हेल्दी लग रहा है, बल्कि ख़त्म भी हो चुका है, मैंने कहा भी नहीं। खाना ख़त्म हो चुका है, लेकिन ये दो स्टिक रह गए। ये जो अभी आप देख रहे हैं, ये मुझे दे रहे थे कि इससे खाना खा लो। मैंने बोला यार खुदा का खौफ करो, मुझे जो है ना चम्मच चाहिए, इससे मैं कैसे खाना खाऊंगा। तो खाना ख़त्म हो चुका है, स्टिक रह गई है, और इस खाने के लिए मैं पे कर रहा हूँ अभी 50 BRL, मतलब तकरीबन 8, 9 या 10 डॉलर बनते हैं। तो अभी निकलते हैं बाज़ार की तरफ, जापानीज़ का बाज़ार देखते हैं। तो आइए जनाब, जापानीज़ का भी बाज़ार देखते हैं कि वहाँ पर हमें देखने को क्या मिलता है। निकलते हैं। समझ नहीं आ रहा भाईजान क्या कह रहे हो, सॉरी। मैं थोड़ी देर के लिए उस रेस्टोरेंट में बैठ गया। मैंने बोला चलो कैमरे को रिचार्ज करता हूँ, अपने माइक को रिचार्ज करता हूँ। माइक और कैमरा तो रिचार्ज हो गया, मैं भी रिचार्ज हो गया हूँ, लेकिन यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि सब कुछ बंद हो गया है यार। 1 घंटा पहले जब मैं यहाँ से गुज़र रहा था तो भाई साहब इतने सारे लोग और इतने सारे दुकानें, मतलब अभी सब कुछ ऑफ क्यों नज़र आ रहा है। अगर आप डोरेमोन कार्टून देखते हैं तो उसमें आपने ये तस्वीरें बहुत सारी देखी होंगी। वो आप देख रहे हैं, ये तो मेरा ख्याल है सुपरमैन है। यहाँ पर बहुत सारे कार्टून है, ये तो मुझे समझ नहीं आ रही क्योंकि मैंने देखे नहीं है, लेकिन ये जो भाई साहब है, ये जो अभी आप देख रहे हैं, एक गेम था, उस गेम का नाम मैं भूल गया हूँ यार। काफ़ी अच्छा गेम था और मैंने बहुत खेला है, और ये बड़ा ज़बरदस्त प्लेयर है यार। इसका नाम क्या है मुझे ज़रूर बताइए यार, बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का प्लेयर था ये। टेकन 3 का अपोजिट था, टेकन 3 की तरह एक गेम था। 2004-2005 में मैंने बहुत खेला है। ये यहाँ का मशहूर ज़माना पुल है इस इलाके का।
ओए होए, क्या नज़ारा है और क्या खूबसूरत, मतलब लाजवाब किस्म का। और क्या हवाएं आ रही है, मतलब मज़ा आ गया भाई साहब। यार इस लड़की से कहता हूँ कि मेरी कुछ तस्वीरें बना। कैन यू टेक सम पिक्चर्स फॉर मी? पिक्चर्स। Oh, amiga, ele fala inglês. Fala com ele. O que eu vou falar? हेलो पिक्चर। Vai tirar. आपको तो फोटोग्राफर होना चाहिए। Did you like it? यार रियली लाइक इट। यार मैंने सैकड़ों वीडियोस बनाए, सैकड़ों, लेकिन पता नहीं मुझे तस्वीर खींचते हुए मौत क्यों आती है यार। मैं तस्वीर नहीं खींच सकता, पता नहीं क्यों। ना तो मुझे अपनी तस्वीर पसंद आती है और ना मैं खींच सकता हूँ, ना मुझे इसका तरीक़ा आता है कि मतलब एक अच्छी तस्वीर को खींचने के लिए क्या करना पड़ता है। आई डोंट नो, मुझे कोई आइडिया नहीं है। अभी इस लड़की ने 1-2 तस्वीर मेरे ले लिए हैं तो काफ़ी अच्छी लगी मुझे यार। जो मेरा एडिटर साहब है वो हमेशा कहता है यार थंबनेल के लिए तस्वीर बनाओ, ये करो वो करो, लेकिन पता नहीं बस हम ऐसे ही है, क्या कर सकते हैं। बाकी ये जगह कैसी है मुझे ज़रूर बताइए, मुझे तो बहुत अच्छी लगी। इस तरफ से ठंडी ठंडी हवा आ रही है ना, मज़ा आ गया। Cadê o sorvete? यार मैंने गलती की, मैं खाने के लिए चला गया। अभी आप देख सकते हैं बहुत सारी दुकानें बंद हैं और इसके अंदर बहुत कुछ है, मतलब लोग अंदर जाते हैं। आई डोंट नो कि अंदर क्या है, मुझे खुद भी नहीं पता, लेकिन कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग ज़रूर है यहाँ पर। क्योंकि लोगों को मैंने देखा कि वो अंदर जाते हैं और वापस आते हैं, टिकट वगैरह भी लेते हैं। लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि बहुत कुछ बंद हो गया है। बाकी सब कुछ बंद होने वाला है। भाई साहब को देखो अपना टेबल वगैरह जमा कर रहा है। Eu sou o Gabriel, tudo bem? खुद भी हम Você vai me dar 5 pra mim? थैंक यू। पता नहीं चाचा इसके ख़िलाफ़ कोई कंप्लेन कर रहा है। Dá R$ 5 aí, mano. R$ 5 pra me gravar, caralho. Aí, ajuda nós aí, mano. Ajuda nós aí. Esse daí vai pra onde? हाँ Esse daí vai pra onde? क्या कह रहे हो? Hã? व्हाट आर यू सेइंग? Dá R$ 100 aí, então. थैंक यू, ओब्रिगादो। चाचा जी आप पहले कहाँ थे यार, मैं पार्किंग ढूंढ रहा था। यहाँ पर बहुत कुछ इंटरेस्टिंग था यार देखने के लिए, लेकिन अभी आप देख सकते हैं सब कुछ बंद हो गया है। ये जो आंटी अभी आप देख रहे हैं ना, जो शौहर से नाराज़ खड़ी है, ये भी जापानीज़ कल्चर का एक हिस्सा है। और अगर आप जापान गए हैं, जापानीज़ खातून को अगर आपने कभी देखा है ट्रेडिशनल, तो वो कुछ इस तरह लगती है। पता नहीं ये पुर्तगी है या जापानीज़ है, मेरा ख्याल है जापानीज़ है। और इस चौक के बीचों बीच आप यहाँ पर एक पत्थर देख सकते हैं, एक पत्थर लगा हुआ है, इसके ऊपर लिखा है, अभी मैंने ट्रांसलेट किया, ये शहज़ादी माको जो जापान के शहज़ादी है उसने लगाया है और अपने 1 सदी को सेलिब्रेट कर रहे हैं। मतलब आज 100वीं साल गिरा है। ये मेरा ख्याल है कि 2018 में उन्होंने लगाया था। चाचा जी सही कह रहा हो ना? अभी मैं यहाँ पर आपको बहुत कुछ दिखाने वाला था, लेकिन पता नहीं यार अचानक कैसे क्या हो गया कि सब कुछ बंद हो गया है। वो देख सकते हैं आप, बस कुछ ही दुकानें हैं जो खुली है, बाकी आप सब कुछ देख सकते हैं, सब कुछ बंद होने वाला है। अभी मैं अपना बाइक भूल गया हूँ कि मैंने अपने बाइक को कहाँ पे खड़ा किया था। यहाँ पर बहुत सारे पार्किंग है, मेरा ख्याल है कि वहाँ पे खड़ा किया था मैंने। वैसे मैं अभी आपको एक और चीज़ दिखाने वाला हूँ। ये अभी तस्वीर आप देख रहे हैं ना, कितनी खूबसूरत लग रही है, कितनी ज़बरदस्त लग रही है। अभी जो मैं आपको जगह दिखाने वाला हूँ, जिस तरफ अभी हम जाने वाले हैं भाई साहब, वो भी आपको बहुत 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 पसंद आने वाली है। माशाल्लाह माशाल्लाह, हार्ले डेविडसन। ओह
साहब ये कौन सा बाइक है यार, काफ़ी ज़बरदस्त आवाज़ है इसकी। इसको फ्रंट से देखना चाहता हूँ यार। ट्रैक्टर 900 लिखा हुआ था, पता नहीं क्या लिखा हुआ था यार, लेकिन बाइक बड़ी खूबसूरत है। बाइकर की इज्जत देख रहे हैं आप, गाड़ियाँ खड़ी है लेकिन बाइकर्स आप देख सकते हैं निकल रहे हैं सब के सब। और ये यहाँ पर सब कुछ कानून के मुताबिक हो रहा है। अगर ये गाड़ियाँ बाइकर के लिए रास्ता ना छोड़े तो इनको फाइन हो सकता है। ये जो दरमियान वाला लकीर है ना, ये अपने बाइक के लिए छोड़ देना है। देख रहे हैं भाई साहब ने रास्ता दिया मुझे। ओह थैंक यू वेरी मच, ओब्रिगाडो। ये देखो ये भी दे रहा है, ये देखो देखो। मोटा आदमी और मोटा बाइक यहाँ पर नाकाम होता है। छोटा बाइक होता भी मैं निकल जाता यहाँ से। सब रास्ता दे रहे हैं लेकिन ये देखो ये देखो। ओह जिंदाबाद। और जनाबी वाला, मैं आज अपने फेवरेट जगह पे और आखिरी जगह पे पहुंच गया हूं। मुलाहिजा कीजिए। तो जनाबी वाला बाइक मैंने यहाँ पर पार्क किया है और मैं 1 घंटे के लिए पार्किंग चार्जेस मैं दे रहा हूँ यहाँ पर 40 रुपया, मतलब $8.5। भाई साहब ये वीडियो शेयर कीजिए और ना मैं बैंकक्रप्ट हो जाऊंगा, मेरे पास पैसे ख़त्म हो जाएंगे। Cerveja, estrela, já tá passando o toxicólogo, mano. Camisa de terno, bandeira gravada. और 40 रुपये नुकसान करने के बाद अभी मैं आपको ये जगह एक्सप्लेन करने वाला हूँ। जब इंसान की ख्यालात पर, उसकी इजहार पर पाबंदी लग जाए तो फिर आपने हमेशा देखा होगा कि इंसान क्या करता है, चुपकी वो दीवारों के ऊपर कुछ लिखता है या तस्वीर बनाता है या पेंटिंग वगैरह। बहुत सारी कंट्रीज़ में आपने देखा होगा। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा हुआ था 1980 में। यहाँ पर एक बंदा था, उसका नाम था बैटमैन के नाम से मशहूर हुआ। आई डोंट नो उसका असल नाम क्या है। तो इस मुकाम का नाम है बीको दो बैटमैन, मतलब बैटमैन का मोहल्ला या बैटमैन की गली। तो यहाँ पर वो आता था
और बहुत सारी तस्वीरें बनाता था। अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, कुछ तो आपने भी देखे भी होंगे। तो ये गली बहुत मशहूर हुई और अभी वो पाबंदी टूट चुकी है, 1980, मतलब काफ़ी पुरानी बात है, लेकिन लोग अभी भी आते हैं यहाँ पर, अपने ख़यालात का इजहार करते हैं तस्वीरों के ज़रिए। आइए मैं आपको भी दिखाता हूँ। तो आप मेरा यकीन कीजिए, इस तरह की रंगीन गली मैं ज़िंदगी में पहली बार देख रहा हूँ। और अभी मैं आपको ये रंगीन गली दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं रंग बिखरा पड़ा है और यहाँ पर अभी बहुत सारे कैफ़े बने हुए हैं, छोटे छोटे से। यहाँ पर लोग आते हैं, चाय पीते हैं, सिगरेट वगैरह, छोटा मोटा नशा, ठीक है, खालिस किस्म का नशा वो करते हैं। और कुछ तो आर्टिस्ट भी होते हैं, यहाँ पर आते हैं और तस्वीरें भी बनाते हैं, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं। और ये सारी तस्वीरें सब के सब आर्जी है, मतलब ये कोई परमानेंट नहीं है। अभी एक बंदे ने ये बनाई है, हो सकता है कोई और आर्टिस्ट आ जाए, कोई और बंदा आ जाए, वो इसको साफ़ करे और यहाँ पर कोई और जो है ना तस्वीर लगाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं तितली है, किसी ने बनाई है, आई डोंट नो किसने बनाई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक छोटी सी कैफ़े है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक छोटा सा परिंदा है, ये भी किसी आर्टिस्ट ने बनाया है। क्या खूबसूरत तरीके से उसने बनाया है। और ये क्या है यार, बैटमैन का मुजस्सिमा है। ये मेरी तरह पता नहीं किसी कंफ्यूज आर्टिस्ट ने बनाया है, समझ नहीं आता कि ये क्या है। ये छोटे मोटे आर्ट हैं, यहाँ पर टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं तो वो ख़रीदते हैं। मेरे इंटरेस्ट का इसमें कोई भी चीज़ नहीं है। Handmade stuff. What is this? Name is. My name is. Yes. Your name? My name. Okay, what's your name? My name is Mikhail. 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 And what's Cecilia. Cecilia. Cecilia? Cecilia, yes. Very good. Very good name. Very. You are from Brazil? What's your name? And you? Yes. Yahya. What's your name? Yahya. Yahya. Where Yes. are you from? I'm from Pakistan. Pakistan. Yes. Sharafina. Sharafna. Astra. Very good. भाई साहब सोच रहे। Speak Arabic, yes? No. I'm not speaking Arabic. I'm speaking Urdu. Urdu. Yes. Oh, very nice. Please speak Urdu. Como é que é o nome? Obrigado. Bye-bye. Thank you. Thank you. Astral, my bro. Okay, your video going to YouTube. Is there any problem? No. Okay. Where you from? I'm from Pakistan. I'm from Chile. Chile. Chile, I'm traveling of the world. Oh. My work, look at my work. Thank I'm you. working for Natural Stone. भाई साहब मैं इन लोगों के साथ मसरूफ़ हुआ, लेकिन ये तस्वीर ज़रा देखिए भाई साहब, क्या खूबसूरत और ज़बरदस्त किस्म की तस्वीर है यार। अफ्रीका की ब्यूटी लग रही है। बाकी आई डोंट नो यार, आप एक्सप्लेन कीजिए ये क्या है। और ये यहया खान की तस्वीर है, ये देख सकते हैं आप। आज इसने बहुत कुछ देखा है, आज इसने ज़्यादा से ज़्यादा सफ़र किया है, ज़्यादा से ज़्यादा किलोमीटर इसने कवर किया है और आज इसने तारीख़ के बारे में बहुत जान लिया है। आज इसके मालूमात में इजाफ़ा हुआ है। तो जब मेरा दिन इस तरह गुजर जाए ना तो मेरी हालत भी कुछ ऐसी होती है। हाँ तो मैं सोच रहा था कोई इंडियन होगा। ओके ये ब्राज़ीलियन है। ब्राज़ीलियन, थैंक यू। Brasília, São Paulo. ओके गुड कैरी ऑन। ये भी एक खूबसूरत कैफ़े है, अंदर बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, पता नहीं क्या क्या पी रहे हैं यार। मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती, मैंने ये सोचा था कि ब्राज़ील जो है ना कॉफ़ी के बहुत शौकीन होंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है यार। ये लोग सारा का सारा बियर पीते हैं। और ये जो अभी आप देख रहे हैं ये आर्ट, इसको मजनू भाई ने बनाया है। मजनू भाई कौन है? जिसको पता है उसको पता है। और जनाबे वाला ये गली काफ़ी लंबी है, इस तरफ भी जाती है, मुसलसल कैफ़े हैं इस तरफ भी और इस तरफ भी, और अल्लाह आपका भला करे इस तरफ भी। जिस तरफ आप जाते हैं आपको रंगीन किस्म की गलियां मिलेंगे, रंगीन किस्म के लोग मिलेंगे।
चाचा के अंदर दम नहीं है। जियो भाई Eu vou pra Bahia brincar. Eu vou pra Bahia brincar. और तेरे खैर ये तो बाकी लोग भी आ गए भाई साहब, इतने सारे ढोल वाले। हेलो What language? हाँ What उर्दू language? उर्दू उर्दू Urdu. यस कैन यू स्पीक इंग्लिश? व्हाट्स योर नेम? My first name Edgar. एजगार्ड। Isso. Nice to meet you. नाइस टू मीट यू, थैंक यू। तो जनाबी वाला इस जगह से दिल तो नहीं कर रहा क्योंकि ये जगह अभी मज़ीद रंगीन होने वाली है, बहुत सारे लोग आने वाले हैं। लेकिन मसला ये है कि मुझे जाना चाहिए। अभी 9 साढ़े 9 बजने वाले हैं, रात हो गई है और रात को घूमना मेरे अपने उसूल के ख़िलाफ़ है। वरना अभी ये जो शो है ना, ये काफ़ी लंबा चलने वाला है, काफ़ी देर तक। बहुत सारे लोग अभी मज़ीद आने वाले हैं, बहुत सारे टूरिस्ट आने वाले हैं, लेकिन मुझे यहाँ से निकलना चाहिए एज सून एज पॉसिबल। तो जनाबी वाला अपने कमरे में पहुंच गया हूँ। ये हॉस्टल है और ये एक बेड मुझे मिला है यहाँ पर $8 पर नाइट। काफ़ी साफ़ सुथरी जगह है, रात बहुत अच्छी गुजर रही है अल्हम्दुलिल्लाह।
ओके जी, तो मेरा दिन जैसे कि आपने देखा काफ़ी अच्छा गुजरा और अभी काफ़ी थक गया हूँ। शहर के बारे में आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग इस शहर के बारे में ये सोचते हैं कि भाई साहब ये बहुत ही ख़तरनाक शहर है। हमारी जो देसी कम्युनिटी है ना, वो तो ये कहते हैं भाई साहब यहाँ पर लोग मोबाइल भी छीनते हैं और उसके साथ लोगों का हाथ भी काटते हैं। जब भी कोई नया बंदा आता है, हमारे देसी लोगों का ये कौमी फरीज़ा है कि उसको डराए, उसको कहे कि भाई साहब इस मुल्क में कुछ नहीं रखा है, इस मुल्क में मतलब सब कुछ ख़त्म है। 2026 में तो पूरी दुनिया ख़त्म होने वाली है, आप यहाँ क्या कर रहे हो, क्यों आए हो? तो प्लीज़ एक तो मेरा जो देसी दोस्त है, प्लीज़ ऐसा ना कीजिए। कोई दोस्त अगर बाहर से आया है, वो आपका रिज़्क़ नहीं खा रहा है, वो अपने रिज़्क़ अपने साथ ला रहा है, तो आप उसको उल्टी सीधे मशवरे क्यों दे रहे हो, उसको क्यों डरा रहे हो? उसको हौसला दो, उसने लाखों रुपए खर्च किए हैं इस कंट्री में आया है, तो आप उसको डराओ मत। हाँ ठीक है, उसको कहो कि एहतियात करो, लेकिन उसको इतना मत डराओ, ये मत कहो कि भाई साहब इस मुल्क का कोई मुस्तकबिल नहीं है। खुद 10 साल से बैठे हो इस कंट्री में और दूसरों को कह रहे हैं कि भाई क्यों आए हो इसमें। तो प्लीज़ ऐसा ना कीजिए। हर इंसान अपना रिज़्क़ अपने साथ खुद लाता है। और बाकी शहर के बारे में जैसे कि मैं क्या बताऊँ आपको, आपने खुद देखा, अल्लाह का शुक्र है ये काफ़ी महफूज शहर है। ब्राज़ील पूरी तरह, मतलब पूरी तरह मैं नहीं कह सकता, होगा कहीं ना कहीं क्राइम भी होगा, और लेकिन ओवरऑल काफ़ी सेफ़ कंट्री है और ये सिटी भी ओवरऑल काफ़ी सेफ़ है। अल्लाह का शुक्र है, मैं पिछले 8-10 दिनों से यहाँ पर रह रहा हूँ। मुझे ना मैंने कुछ ऐसा देखा, ना मैंने कुछ सुना, ना मैंने महसूस किया। ये थी साओ पालो, ये थी साओ पालो की कहानी। और ये जो अभी मैंने कवर किया है, जो अभी आपने देखा साओ पालो, ये 20% भी नहीं है। अभी बहुत कुछ देखना बाकी है इस शहर में। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो भी मैं इसी शहर के ऊपर बनाने वाला हूँ। तब तक इंतज़ार कीजिए, चंद दिन इंशाल्लाह, ज़्यादा नहीं, चंद दिन इंतज़ार कीजिए। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच कि अपने इस लंबे वीडियो को यहाँ तक देखा। मुझे इजाज़त दीजिए और ये वीडियो अपने 5 दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।